أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه قال قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا وقال خياركم أحاسنكم أخلاقا متفق عليه محترم حضرات اور خواتین اسلام سلسلة خیر الناس اس سیریز کی ایک اور کڑی لے کر میں آپ کے درمیان حاضر ہوں ہم مسلسل ان خوش نصیب لوگوں کا تذکرہ سنتے آ رہے ہیں جنہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان مبارک سے سماج کے سب سے بہتر لوگ قرار دیا سماج کے سب سے بہتر لوگ ہونے کا لقب عطا فرمایا ہے آج اسی سلسلے کی ایک اور حدیث آپ کے سامنے میں نے پڑھی ہے اور اسی سلسلے کے ایک اور طبقے کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں اور ان کی یہ حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کے علاوہ سنن ترمذی مسند احمد وغیرہ متعدد احادیث کی کتابوں میں آئی ہے کہ نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرمائی کہا کہ خیارکم احاسنکم اخلاقا تم میں سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جن کا اخلاق سب سے اچھا ہو آپ اور میں یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ زندگی میں ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ ہے ہمارا دوسرے کے ساتھ معاملہ ہمارا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے ہمارا معاملہ نبی علیہ السلام کے ساتھ ہے نبی علیہ السلام کی لائی کتاب ان کے دین کے ساتھ ہے ہمارا معاملہ لوگوں کے ساتھ ہے چاہے وہ ہمارے رشتہ دار ہوں یا ہمارے اپنے جانکار ہوں واقف کار ہوں متعلقین ہوں احباب ہوں حتیٰ کہ ہمارے اپنے دشمن ہوں ہمارا معاملہ سماج کی مختلف لوگوں سے مختلف طبقات سے ہے حتیٰ کہ ہمارا معاملہ ہمارے اپنے جانوروں کے ساتھ ہمارے اطراف و اکناف کے ماحول کے ساتھ بھی ہے ہم سب کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں یہی ہماری اپنی زندگی ہے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات بتائی ہے کہ انسان کے اندر ایک طرف تو فطری طور پر معاملہ کرنے کے کچھ آداب اللہ نے فطری طور پر رکھے ہیں اور کچھ آداب شریعت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے سکھائے ہیں یہ جو معاملہ چاہے ہمارا کسی کے ساتھ بھی معاملہ ہو جو ہمارا معاملہ ہے معاملہ کسی کے ساتھ کیوں نہ ہو یہ معاملہ اگر وہ جو فطری اصول ہیں ان کے مطابق ہو اور شرعی جو اصول ہیں ان کے مطابق ہو ان آداب کی پابندی کے ساتھ ہو تو اسے اخلاق کہتے ہیں اور نبی علیہ السلام یہ بات بیان فرما رہے ہیں کہ جن کا اخلاق سب سے اچھا ہوگا وہی تم میں سب سے اچھے لوگ ہیں ان کو آپ اگر سمجھنا چاہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ کو اگر آپ سمجھنا چاہیں تو بڑے سادہ سے الفاظ میں یوں سمجھ لیجئے ادب ہی سے انسان انسان ہے ادب جو نہ سیکھے وہ حیوان ہے ضرورتیں ہماری بھی ہیں حیوان کی بھی ہیں کھانے کی ضرورت پینے کی ضرورت سونے کی ضرورت چلنے پھرنے کی ضرورت یا ہماری فطری خواہشات اور ضرورت یہ سب کی ہیں وہ ایک جانور بھی پورا کرتا ہے ہم بھی کرتے ہیں لیکن فرق کیا ہے ایک جانور میں اور ہم میں
हम अपनी जरूरतें पूरी करते हैं तो उनका एक सलीका होता है, उनका एक अदब होता है, उनके कुछ उसूल होते हैं, उनके कुछ जाबिते होते हैं जो हमारे हर हर मामले में, गरचे हम जानवरों के साथ शरीक हैं, जैसे खाना वो भी खाते हैं हम भी खाते हैं, लेकिन हमारा खाना जानवरों के खाने जैसा नहीं, न तरीके में, न अंदाज में, न मकसद में, न उसके असरात में, नताइज में, किसी चीज में नहीं। हम पहनते हैं, जानवर नहीं पहनते हैं। इस्लाम ने हम और आपको हया दी है। आप यूं के समझ लीजिए कि वो जो आदतों तो अतवार हैं हमारे और आपके मामूलात हैं, इन मामूलात को महज़ब बना लेना, अदब के दायरे में ले आना, उसूलों के जाबितों के पाबंदी में ले आना, अपने आप को फितरी तौर पर जो अल्लाह ने हमारी फितरत में रखी है आदतें, जो सही आदतें उनको और उसके साथ इस्लामी शरीयत ने जो सिखाई उनको अपनाना, ये असल में अखलाक कहलाता है। और नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं जिसका अखलाक जितना अच्छा है तुम में वो इंसान सबसे बेहतर है। खियारुकुम अहसिनुकुम अखलाका, तुम में सबसे अच्छे लोग वो हैं जो तुम में मुआमला करने में अखलाक में सबसे अच्छे हो। औलाद अपने वालिदैन के साथ मुआमला करने में जो सबसे अच्छी हो वह सबसे अच्छी औलाद है। वालिदैन है अपने बच्चों के साथ मामला करने में जिनका उसलूब, जिनका तरीका, जिनका लबो लहजा अच्छा है वो सबसे अच्छे वालिदैन है। अपने पड़ोसी के साथ, अपने बड़ों के साथ, अपने छोटों के साथ, अपने से ऊपर दर्जे में मौजूद लोग, अपने से मातहत लोग, अपने समाज के जिम्मेदार लोग, अपने समाज के जो है मातहत लोग, चाहे किसी के साथ। इस्लाम तो कहता है आप अगर एक जानवर के साथ भी सुलूक कर रहे हैं यहां भी आपके अखलाक का मुजाहरा होना चाहिए, आपको वो आदाब सीखने चाहिए जो आदाब फितरी भी हैं, जो आदाब शरीयत के सिखाए हुए भी हैं। मैं यहां एक बात आपके सामने रखना चाहता हूं। देखिए अखलाक जिसे हम कहते हैं सही कौल के मुताबिक बहुत सारे फितरी अल्लाह ने फितरत में रखे हैं, जैसे हया, हया अल्लाह ने इंसान की फितरत में रखी, और वहीं बहुत सारे अखलाक ऐसे हैं जो इंसान को सीखने पड़ते हैं। इंसान का अखलाक फितरी अखलाक और सीखने वाले अखलाक दोनों से मिलकर मुकम्मल होता है। यहां आम तौर पर एक बहुत बड़ी गलतफहमी लोगों के अंदर रिवाज पा जाती है। देखिए एक बच्चा किसी माहौल में पैदा होता है तो वह फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, और जब फितरत इस्लाम पर पैदा होता है तो सही फितरी अखलाक भी उसके अंदर पूरे के पूरे पाए जाते हैं। लेकिन जिस तरह दीन के मामले में वालिदैन उसे यहूदी, ईसाई, मजूसी बना देते हैं, अखलाक के मामले में भी ये फितरी अखलाक वालिदैन या माहौल या दोस्त अहबाब उसके बदल देते हैं, बिगाड़ देते हैं। जैसे शर्म मुहया की बातें, आप देखें कि तीन बच्चे आप ले ले, एक वो बच्चा जो खालिस ऐसे माहौल में परवान चढ़े जहां पर हया का पूरा लिहाज रखा जाता हो, और दूसरा वो बच्चा जहां बेहयाई का माहौल हो, और तीसरा वो बच्चा जो मिले जुले माहौल में परवान चढ़े। आप अगर देखेंगे तो तीनों के अंदर यह बात दिखाई देगी कि फितरी अखलाक पर मौजूद मुआशरे का बच्चा बाहया होता है, उसे मालूम होता है कि हया क्या है, हर बुरी चीज से रुकता है, हर अच्छी चीज की तरफ बढ़ने में उसे झिझक महसूस नहीं होती। यह हया का सही तसव्वुर है। हया क्या है? हया जो है हर बुरी चीज से रोकने वाला जज्बा और हर खैर की तरफ आगे बढ़ाने वाला जज्बा। जो बुराई से रोके नहीं और अच्छाई से रोके, ये हया नहीं है। तो आप देखेंगे बाहया समाज और घराने में पलने वाले बच्चे के अंदर दोनों खूबियां होती हैं, और इसके मुकाबले में जो आदमी बेहया मुआशरे में जो बच्चा परवान चढ़ा हो तो उसका हाल यह होगा हर बुराई में वो जरी होगा, जुरत का मुजाहरा करेगा, उसकी जबान से अल्फाज ऐसी बेहयाई के निकलेंगे, हरकतें उसकी बेहयाओं वाली होगी, और कोई मौजू, कोई टॉपिक, कोई उनवान उसके लिए ममनू नहीं होगा या हिजाब वाला नहीं होगा, बेधड़क गुफ्तगू करेगा, खुल के बात करेगा, किसी भी मौजू पे बात करने में वो आर महसूस नहीं करेगा। तो दूसरी तरफ ये भी होगा खैर के काम होंगे उसमें दिलचस्पी नहीं होगी, पीछे हट जाएगा, वो कहेगा मेरी तबीयत उसमें नहीं आती, आदमी कहेगा कि मुझे शर्म आती है किसी भी अच्छे काम में आगे बढ़ने की बात करें। वहीं जो मिला जुला मुआशरे का आदमी होगा तो आप देखेंगे कि कुछ बुराइयों में वो हया के दायरे में होगा, कुछ मामले में वो बेहयाई के दर्जे में जा चुका होगा, वहीं कुछ अच्छाइयों में वो आगे बढ़ेगा, बहुत सारी अच्छाइयों में वो पीछे रह जाएगा। ये एक छोटा सा जायजा है जो मैंने आपके सामने पेश किया है, ये बताने के लिए कि याद रखें कि अखलाक फितरी हैं,
लेकिन माहौल उन फितरी अखलाक को बदल सकता है, मुतासिर कर सकता है। इसलिए शरीयत इस्लामिया से रहनुमाई लेकर शरीयत ने जिन अखलाक को अखलाक करार दिया उनको अपनाने की हम और आप कोशिश करें। हमारे समाज, हमारे मुआशरे के अंदर अखलाक और आदाब का बड़ा बुहरान है। आप यकीन मानिए कि हमारी जिंदगी में तलखियां बहुत हैं, हमारे रिश्तों में मिठास नहीं है, हमारे ताल्लुकात के अंदर वो लज्जत नहीं है, हमारे मुआशरे के अंदर जो रिश्ते नाते हैं उनके अंदर खैर बरकत नहीं। वजह क्या है कि हमारे ये ताल्लुकात अखलाक से आ रही। जिस दिन इन सब मामलात में अखलाक चले आएंगे उस दिन हमारा हर रिश्ता बड़ा मीठा रिश्ता होगा, हमारा हर ताल्लुक बड़ा लजीज ताल्लुक होगा, हमारे हर रिश्ते के अंदर, हर ताल्लुक के अंदर खैर व बरकत हम और आपको नजर आएगी। वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं बात को काफी लंबा करूं, लेकिन मैं ये पहलू आपके सामने वाजे करना चाहता हूं कि अखलाक की इस्लाम में बड़ी फजीलत है। मैं अगर अखलाक की फजीलत में आई हुई हदीसें सुनाना चाहूं, बहुत फजीलतें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। नबी अलैहिस्सलाम ने यहां तक कहा कि क़यामत के दिन जन्नत में सबसे करीब जो मुझसे बैठेंगे वो लोग होंगे जो तुम में सबसे ज्यादा बा अखलाक होंगे। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि आदमी महज अपने अच्छे अखलाक की वजह से वो रोजे नहीं रखकर भी रोजेदार के मुकाम को पालेगा, नफिल रोजे नहीं रखकर भी नफिल रोजे रखने वाले के दर्जे को पालेगा, वो रातों में तहज्जुद पढ़ने वाला नहीं होगा लेकिन अपने अखलाक की वजह से तहज्जुद पढ़ने वाले के दर्जे को पालेगा। बड़ी फजीलतें अल्लाह के नबी ने बयान की। लेकिन मैं आपके सामने जो बात बयान करना चाह रहा हूं, सबसे बेहतर लोगों की जब बात आएगी तो वो लोग होंगे जो अपने अखलाक को सुधारते होंगे, संवारते होंगे और सुधरे संवरे निखरे अखलाक के मालिक होंगे। मैं बतौर तरगीब के आपको इस बात की तालीम देता हूं कि अपने घर में दो किताबों को खास तौर पे जगह देने की कोशिश कीजिए। एक है रियाज़ुस सालिहीन, इमाम नववी की तरतीब दी गई किताब, और दूसरी इमाम बुखारी की लिखी हुई किताब अल अदबुल मुफरद। इन दो किताबों को बकसरत अपने घरों में पढ़ने पढ़ाने का एहतमाम करें, या इससे हटकर उर्दू जबान में इनका तर्जमा है, इससे हटकर अगर आप किसी और जबान में पढ़ना चाहें तो अदब के मौजू पर लिखी गई किसी भी मुस्तनद मोतबर आलिम दीन की किताब को आप अपने घर में जगा दीजिए, पढ़िए, पढ़ाइए, सीखिए, सिखाइए, खुद संवर कर लोगों को, अपने बच्चों को संवारने की कोशिश कीजिए। अखलाक हमारा जितना अच्छा हम उतने अच्छे लोग, और जितने अच्छे अखलाक के हम मालिक समाज की नजर में अच्छे लोगों की फहरिस्त में हमारा दर्जा उतना ही ज्यादा ऊंचा होगा। तो आज के इस दर्स में हमने खैरुन्नास की फहरिस्त में से एक और नुमाया खूबी का, बल्कि नुमाया तरीन खूबी का तज़किरा किया, वह है हुस्ने अखलाक। हमारे अखलाक अच्छे हुए हम समाज के अच्छे लोगों में शामिल हो जाएंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझको और आपको बा अखलाक बनाए, हुस्ने अखलाक का पैकर बनाए, अच्छे अखलाक को सीख कर उसको अपनाने वाला बनाए। आमीन व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।